अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? ठीक हैं? मैं हूं राशिद मिर्ज़ा, एक बार फिर आप सबका स्वागत करता हूं। कैसे हैं सब? केमन अच्छो? जो बांग्लादेश के मेरे दोस्त हैं, फ्रेंड्स हैं, उनके लिए ये एक बोलता हूँ, बांग्लादेश की लैंग्वेज कुछ कुछ वर्ड हम लोग सीख रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता। केमन अच्छो, बालोबाशी, तो ऐसे वाले थोड़े थोड़े ना वर्ड मेरा एक दोस्त है वो भी मेरे को सिखा रहा है। आहिस्ता आहिस्ता सीखेंगे, आपकी वीडियोस देख देख के भी कुछ कुछ अंडरस्टैंड भी कर सकते हैं लेकिन बोल नहीं सकते। ठीक है, तो आज हम जो वीडियो लेकर आए हैं बांग्लादेश के रिलेटेड हैं कि बांग्लादेश फाइनली गेट्स सक्सेस टू मैन्युफैक्चर द एयरक्राफ्ट। ठीक है, बांग्लादेश ने एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चरिंग में कोई सक्सेस हासिल की है, उसके ऊपर एक वीडियो है। तो मुझे नहीं मालूम कि उन्होंने कोई मैन्युफैक्चरिंग टोटली बांग्लादेश में कोई सक्सेस हासिल की है कि नहीं। इस वीडियो के टाइटल से तो यही लग रहा है, ठीक है, कि उन्होंने कोई सक्सेस हासिल की है इन मैन्युफैक्चरिंग एयरक्राफ्ट। जो फाइटर प्लान जो प्लेन है उसमें उनकी प्रोडक्शन में कोई काफ़ी बड़ी कामयाबी हासिल की है बांग्लादेश ने। ठीक है, तो अनबिलीवेबल लग रहा है। बांग्लादेश में बहुत ज़्यादा माशाल्लाह तरक्की कर रहा है। हमारी बहुत ज़्यादा विशेष बांग्लादेश के साथ हैं। एक न्यू एशियन टाइगर अगर आने वाले 15 से 20 साल में एक न्यू जो है एशियन टाइगर बनकर उभर रहा है बांग्लादेश। अगले 10 से 15 या 20 साल बांग्लादेश के हैं। तो देखते हैं बांग्लादेश कौन सी ऊंचाई तक पहुंचता है। और बहुत सारी उम्मीदें भी हैं बांग्लादेश से, और वहाँ के लोगों को भी बहुत ज़्यादा को काम किया जा रहा है बांग्लादेश में। तो चलिए वीडियो देखते हैं कि बांग्लादेश ने कहाँ तक अचीव किया है। बांग्लादेश की जो उसके बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन हमको भी मिलेगी। अभी तक मुझे इतनी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं है उनकी जो एयरफोर्स है और उसके रिलेटेड जो प्लान्स हैं वो बना रहे हैं, बाहर से इंपोर्ट कर रहे हैं, कहाँ से ले रहे हैं वो आर्मी का मटेरियल, चाइना से या कहीं कहीं से, वो मालूम नहीं मुझे, इंडिया से ले रहे हैं किधर से। तो चलिए इसके बारे में थोड़ा जानते हैं। और अगर बांग्लादेश ने कामयाबी हासिल की है तो हमको हमारी तरफ से बहुत बहुत मुबारक एडवांस। और वीडियो देखने के बाद भी देंगे, ठीक है। चलिए वीडियो देखते हैं, उसके बाद बात करते हैं। लेट्स स्टार्ट द वीडियो। कॉपीराइट डिस्क्लेमर बहुत हेलो ज़रूरी है दोस्तों, वेलकम यू हमारे ऑल टू लिए भी। एवरीथिंग एट वन। आज की इस वीडियो में आप सभी हेलो का फ्रेंड्स। स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे बांग्लादेश एयरफोर्स के एक बहुत ही चौंकाने वाला प्लान के बारे में, जिसमें उनको बांग्लादेश की गवर्नमेंट की भी सपोर्ट मिल रही है। तो क्या है ये पूरा मामला, सब कुछ जानेंगे देखते आज की हैं, हम वीडियो भी में। तो बहुत चलिए ज़्यादा बिना किसी एक्साइटेड हैं देर देखने करते के हुए लिए। शुरू दिखाओ करते हैं जल्दी आज का से। वीडियो। लेट्स स्टार्ट। एवरीथिंग एट वन, यू नो। दोस्तों, हाल ही में कुछ इंसिडेंट्स ऐसे हुआ है जिससे बहुत सारे डिफेंस एक्सपर्ट्स को ये लग रहा है कि बांग्लादेश आने वाले सालों में खुद अपने देश में फाइटर जेट बनाने वाली है। इस बात को सुनकर शायद आप में से बहुत लोगों के मन में ये सवाल आ रहा होगा कि फाइटर जेट टेक्नोलॉजी को हासिल करना एक बहुत ही मुश्किल काम है और बड़ी दुनिया बात। में बहुत कम देश के पास ही ऐसे टेक्नोलॉजी अवेलेबल है। और सिर्फ टेक्नोलॉजी ही नहीं, उसके साथ साथ बहुत ही डेवलप्ड इंफ्रास्ट्रक्चर और एक एरोडायनामिक इकोसिस्टम की भी जरूरत होता है। बहुत तो बड़ी बांग्लादेश बात। एयरफोर्स कैसे इतने कम समय के अंदर अपने देश में ही फाइटर एयरक्राफ्ट बनाएगा, जबकि बांग्लादेश पहले कभी किसी भी तरह की फाइटर जेट या फिर कहे ट्रेनर फाइटर जेट को मैन्युफैक्चर नहीं किया है। तो इसके हम्म। जवाब में मैं आपको बता दूं कि बांग्लादेश धीरे धीरे इस मामले में तरक्की कर रहा है और फाइटर एयरक्राफ्ट को मैन्युफैक्चर करने के लिए बहुत सारे एक्शंस भी बांग्लादेश एयरफोर्स और बांग्लादेश के वेरी गवर्नमेंट गुड, के वेरी द्वारा गुड। लिया जा रहा है। उसमें औसम। से सबसे महत्वपूर्ण स्टेप है विंड टनल का प्रोक्योरमेंट। दोस्तों, एक साल पहले बांग्लादेश ब्रिटेन से एक AF-100 सबसोनिक विंड टनल को खरीदा है। अब शायद आप लोगों को ये लग रहा है कि विंग ये टनल। विंड टनल क्या है और फाइटर एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चरिंग के साथ इसका क्या संबंध होगा। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि विंड टनल एक बहुत ही इम्पोर्टेंट और बेसिक टेक्नोलॉजी है फाइटर एयरक्राफ्ट या फिर किसी भी सिविल एयरक्राफ्ट को मैन्युफैक्चर करने के लिए। विंड टनल के अलावा कोई भी देश फाइटर एयरक्राफ्ट, कॉम्बैट जेट ट्रेनर या फिर ड्रोन्स या फिर कोई भी मिसाइल्स मैन्युफैक्चर नहीं नहीं कर बना सकता। सकता। दोस्तों, विंड टनल एक बहुत ही बड़ा लंबा ट्यूब होता है जिसके अंदर में एक साइड से बहुत ही तीव्र गति के साथ हवा को छोड़ा एफ जाता थर्टी है या वाई फिर कहे एफ चलाया एफ जाता थर्टी है। वन और उसमें जो एयरक्राफ्ट का मॉडल डिजाइन किया गया है उसका एक छोटा स्केल मॉडल को रखकर उसकी टेस्टिंग किया जाता है, यानी कि अच्छा। एयरक्राफ्ट की डिजाइनिंग में कोई प्रॉब्लम है या नहीं उसको विंड टनल में टेस्ट किया जाता है। विंड टनल के अंदर हवा की स्पीड को साइमल्टेनियसली बढ़ा के
और घटा के ये टेस्ट किया जाता है कि उसका कितना इफेक्ट एयरक्राफ्ट की मॉडल पर पड़ रहा है और हवा की ओके, स्पीड से एयरक्राफ्ट की विंग में कितना लिफ्ट प्रोवाइड हो रहा है। काफी तो बड़ी, शायद अब सभी को समझ आ रहा होगा कि विंड टनल एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और फर्स्ट बहुत स्टेप है इम्पोर्टेंट किसी चीज है भी ये। फाइटर एयरक्राफ्ट या फिर ड्रोन या मिसाइल को मैन्युफैक्चर करने के लिए। तो शायद अब हम्म, आप लोग समझ रहे होंगे कि यस, मैं क्यों ऐसा कह रहा था कि बांग्लादेश आने वाले कुछ सालों में फाइटर एयरक्राफ्ट या फिर कहे लाइट अटैक एयरक्राफ्ट या फिर ट्रेनर फाइटर एयरक्राफ्ट को खुद ही अपने देश में मैन्युफैक्चर करने जा रही है। कोई भी देश ऐसे ही किसी विंड टनल को नहीं खरीदता है, उसके पीछे वो एक ही विंग मकसद टनल। होता है फाइटर एयरक्राफ्ट को मैन्युफैक्चर करना। और यहाँ पर कुछ सोर्सेस का माने तो बांग्लादेश एयरफोर्स पहले इस एक सबसोनिक विंड टनल में सफिशिएंट लोगों को ट्रेन करने के बाद बाहर से और भी नए विंड टनल को खरीदने वाली है। और यहाँ पर वाओ, मेरा एक पर्सनल असम्पशन ये है कि बांग्लादेश पहले ट्रेनर एयरक्राफ्ट और लाइट अटैक एयरक्राफ्ट को मैन्युफैक्चर करेगा और उसके बाद मीडियम और हेवी फाइटर जेट को मैन्युफैक्चर किया जाएगा। तो ओवरऑल देखा जाए ये एक बहुत ही अच्छा न्यूज था बांग्लादेश के न्यूज लोगों के बहुत लिए अच्छा और है। जितने भी बांग्लादेश के गवर्नमेंट डिफेंस उस पर काम कर एंथुसियास्ट है रही है। उनके लिए। तो यही था आज का ये पूरा वाओ, वीडियो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इसको लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और इस पूरे मामले में आपका क्या कहना है वो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। बांग्लादेश एयरफोर्स आने वाले कितने साल के अंदर अपने देश में फाइटर एयरक्राफ्ट को मैन्युफैक्चर करने में सक्षम होगी और पहले किस तरह के फाइटर जेट को मैन्युफैक्चर किया हम्म, जाएगा। और ये तो वीडियो आपको कैसा लगा वो भी नीचे कमेंट बॉक्स में देखते कमेंट हैं। करके बताइए, क्योंकि आपका फीडबैक हमारे लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। तो इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। थैंक यू वेरी मच फॉर शेयरिंग ये इंफॉर्मेशन कि विंग टनल खरीदा है बांग्लादेश ने। तो देखो, आने वाले सालों में, अभी मैंने एक वीडियो बनाई थी कल ही, वीडियो बनाई, वो आपको पोस्ट करूंगा कल। वीडियो बनाई है, उसको मैंने एडिट कर किया है कि आने वाले जो साल हैं, नो मेड इन चाइना, ओनली मेड इन बांग्लादेश होगा हर तरफ। जितनी प्रोडक्ट्स दुनिया में भी आपको देखने को चाइना की मिलती है ना, ऐसी वाली हर तरफ प्रोडक्ट आपको मेड इन बांग्लादेश मिलने वाली है। ये भी मैंने एक इंडियन मीडिया की वीडियो, उस पर मैंने वीडियो बनाई है कि चाइनीज़ कंपनी जो बड़े पैमाने पर इंडिया में शिफ्ट हो रही हैं, चाइना में, बांग्लादेश में, वहाँ से अपने सेटअप लगा रही हैं, वहाँ मेड इन बांग्लादेश पे प्रोडक्ट बनेंगी। जैसे इंडियन कंपनीज भी काफ़ी जा चुकी हैं, सेटल हो चुकी हैं वहाँ पे, और काफ़ी सारे इंडियंस भी वहाँ जो है ना वो काम कर रहे हैं। तो ये जो वीडियो है इसमें कुछ मुश्किल नहीं है। अगर बांग्लादेश पे काम स्टार्ट किया है तो आने वाले 5 नहीं तो 10 साल के अंदर, मेरी जो ओपिनियन है, अगर आज से काम स्टार्ट किया है काफ़ी टाइम से, तो उनको 10 साल लग सकते हैं मज़ीद, अगर उस पर काम करते रहे, अपने इंजीनियर्स को, अपने जो साइंटिस्ट हैं उनको तैयार करते रहे, तो आहिस्ता आहिस्ता वो 10 साल के अंदर अंदर वो अपना प्लान बना सकते हैं, फाइटर प्लान रेडी कर सकते हैं। ठीक है, तो ये एक बहुत बड़ी न्यूज़ है बांग्लादेश के लिए। और कि उन्होंने काम स्टार्ट किया, प्रोडक्शन में काम, उन्होंने ना ट्रेनिंग में काम शुरू किया है, उनको अपने स्टाफ को जो ट्रेन करने का काम जारी है। आहिस्ता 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 वो उस पर काम करेंगे, मैन्युफैक्चरिंग भी करेंगे। लेकिन अभी नहीं हुआ, मतलब वीडियो के टाइटल से ऐसा लग रहा था कि बांग्लादेश सक्सेसफुल इन मैन्युफैक्चरिंग, लेकिन ये एक फर्स्ट स्टेप है। मतलब स्टेप काफ़ी उन्होंने आगे, हो सकता है कितना, ये पुराना वीडियो है, हो सकता है कितना ज़्यादा वो कर चुके हों काम, कितने लेवल तक वो, कितने परसेंट वो कंप्लीट कर चुके हों एयरक्राफ्ट का जो काम है। तो ऐसा है, अभी तक प्रॉपर जो ऑफिशियल जब रिपोर्ट आएगी पता चलेगा गवर्नमेंट की तरफ से। लेकिन बहुत अच्छी बात है कि गवर्नमेंट उनको सपोर्ट कर रही है, तो ऐसे वाले प्रोजेक्ट पे काम कर रही है। आहिस्ता आहिस्ता फिर आने वाले सालों में आपको अपने अपने बनाए हुए जहाज़ होंगे या खुद बना सकेंगे, तो आपको बाहर से जो है ना इम्पोर्ट नहीं करने पड़ेंगे। तो बहुत अच्छी बात है, बहुत बड़ी बात है, आपके लोग भी सीखेंगे, आप लोग फिर और ज़्यादा एक्सपोर्ट कर पाओगे, बना के प्लेन बना के दूसरे कंट्रीज में एक्सपोर्ट भी कर सकोगे, जो कि बहुत बड़ी बात है। और बांग्लादेश की जो पावर है आर्मी की वो भी बढ़ जाएगी, एयरफोर्स की पावर है वो भी बढ़ जाएगी, और उसमें जो है बांग्लादेश को भी बेनिफिट है बहुत ज़्यादा। तो काफ़ी रोज़गार भी लोगों को मिलेगा, जॉब्स क्रिएट होंगी। तो एक बहुत बहुत ही अच्छी पॉजिटिव खबर है। आपको क्या लगता है कितने साल लगेंगे बांग्लादेश को ये अचीव करने में, कि प्लान बनाने के अंदर, बनाने का टाइम फाइनल 2030 तक वो एक प्लान बना पाएंगे, या उससे आगे तक जाएंगे, या उससे पहले कर लेंगे, 5 साल में कर लेंगे। देखते हैं आने वाले दिनों में क्या होता है। लेकिन
2020 जो 2020 ये जो साल अभी चल रहा है, इसमें भी अभी प्रेडिक्शन दी गई है यूनाइटेड नेशंस की तरफ से या यूएन की तरफ से कि बांग्लादेश की जो ग्रोथ है 7.8 टू 7.98 के आसपास रहेगी। बांग्लादेश की ग्रोथ सोचो कि बांग्लादेश फिर टॉप में नंबर 1 2 पे रहने वाला, एशियन कंट्री जो है ना 1 और 2 नंबर पे रहने वाला है ग्रोथ के लिहाज से 2020 में, जो कि ऑलरेडी प्रोडिक्शन दे दी गई है। ठीक है, तो चलिए आने वाले साल बांग्लादेश के हैं, उसकी तरक्की के हैं, उसकी प्रोग्रेस के हैं। तो लेट्स होप कि आने वाले साल बाकी कंट्रीज़ के लिए भी अच्छे हों, उनके लिए भी प्रोग्रेस हो, पॉजिटिव हों, किसी किस्म की प्रॉब्लम्स ना हो किसी भी कंट्री में, और पीस रहे पूरी दुनिया में। ठीक है, हमारी यही विशेष है सबके लिए। तो बांग्लादेश को एक बार फिर मुबारकबाद कि उन्होंने ऐसे स्टेप ले रहे हैं, काम अच्छे, काम पॉजिटिव काम, अच्छे स्टेप ले रहे हैं। उनको बहुत बहुत जो है ना, थैंक यू वेरी मच। और अगर अच्छी वीडियो लगे तो लाइक ज़रूर करना है, भूलना नहीं है, फ्री है लाइक, तो लाइक ज़रूर करना है। और जो है ना सब्सक्राइब भी कर लिया करें, हम आपके सामने ऐसी वीडियो लेकर आते रहेंगे। अगर आपके कोई सजेशन हो तो प्लीज़ इंस्टा में फॉलो करके दे सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं डायरेक्ट। और मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, अपना बहुत सारा ख्याल रखना है।